एक छोटे से शहर में एक लड़का था जो हर सुबह सूरज से पहले जाग जाता था। उसके सपने बड़े थे, लेकिन जेब खाली रहती थी। लोग उसे नादान कहते थे, फिर भी वह रोज कुछ नया सीखता रहा। एक दिन उसकी मेहनत ने चुपचाप रंग दिखाया। वही लोग जो हंसते थे आज उसका नाम लेते हैं, और कहानी यहीं रुकती है। क्योंकि इसे पढ़ते हुए आप सोच रहे हैं कि ऐसी कहानी आपको कैसी लगी, कमेंट में जरूर बताएं। और वीडियो को लाइक, शेयर और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।